बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू आवर ऑनलाइन लेक्चर सीरीज ऑन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस एंड सर्किट्स। दिस इज मोहम्मद उवैस, योर कोर्स इंस्ट्रक्टर। सो एट द एंड ऑफ आवर लास्ट लेक्चर we were able to derive the terminal characteristics for a common source amplifier, and before that we discussed the basics of small signal analysis for a MOS. We also discussed the various models like the small signal pi model and the t model as well, and we found that the analysis procedure is pretty similar to what we had been doing in BJTs. Okay, so therefore we continue with that discussion, common source amplifier analysis. उसको मज़ीद डिस्कस करते हैं यहाँ पर, एंड आफ्टर दैट वी शैल डिस्कस द अदर कॉन्फ़िगरेशंस एज वेल। हैव अ लुक एट दिस सर्किट स्टूडेंट्स। ये कॉमन सोर्स एम्पलीफायर का एक सर्किट है जो कि पिछले सर्किट से काफ़ी ज़्यादा सिंप्लीफाइड वर्जन है। ठीक है, तो हमने क्या करना है, सबसे पहले इसका एक मॉडल बनाते हैं। मॉडल के लिए हमें क्या करना है, सिंपली इसकी जगह पे जो सिंबल है इसको रिप्लेस कर देना है बाई इट्स पाई मॉडल, बिकॉज इट इज अ कॉमन सोर्स एम्पलीफायर, सो हम पाई मॉडल यूज करने जा रहे हैं। सो The small signal model is here. Have a look. अब देखिए यहाँ पे, ये आपके पास हमने R D include करके, we are not considering R not at this moment. So what is your R input resistance? There is no input resistance, which means input resistance is infinite. So by the fact that there is no input resistance, I mean there is no external input resistor connected. ठीक है? अगर यहाँ होते तो वो हमारे पास input resistance ही आ रही होती. So here you see the input resistance is infinity, and then output voltage will be simply V naught will be equal to minus GM VGS into RD. And what will be your output resistance? Output resistance is R naught is equal to RD. So काफी आसान है। अब अगर आप देखें तो AV will be simply minus GM RD parallel with RL. ठीक है? Using the relationship जो मैंने अभी आपको बताया था, voltage की equation आप चाहें तो लिख सकते हैं, which will be minus GM VGS into RD. And VGS is nothing but your V in. And V naught upon V in क्या हो जाता है आपके पास? It's simply AV. Now here is a very important relationship. Please try to understand what is the relationship between VI and V signal here. आपके पास क्या होगा? If you have a look, you know that V signal is equal to VI. Why? Because यहाँ पे कोई input resistance जो है वो infinite है, कोई external resistor नहीं है. So this is simply VGS is or VI is equal to V signal. And when VI is equal to V signal, then this means AV is equal to GV, which is the overall voltage gain. So therefore, overall voltage gain is also exactly the same as your AV. ठीक है? तो चलिए अब इसका हम एक सर्किट सॉल्व करते हैं, एक एग्जांपल सॉल्व करते हैं। चलिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमारे पास एग्जांपल है, एग्जांपल 7.21, एक्सरसाइज 7.21। We have a common source amplifier with ID equals to 0.25 milliampere, overdrive is 0.25 volt and RD is 20 kilo ohm. ठीक है, आर सिग्नल की वैल्यू 100 किलो ओम है, ये आपके पास सर्किट है और सेम वही सर्किट है जो हमने पीछे देखा था, और आरएल की वैल्यू यू है 20 किलो ओम। सो वी हैव टू फाइंड आउट वेरियस पैरामीटर्स लाइक द इनपुट रेजिस्टेंस एवी नॉट एंड अदर पैरामीटर्स एज वेल। सबसे पहले इनपुट रेजिस्टेंस आइडेंटिफाई करते हैं, एंड वी नो द आंसर टू दैट, वी डू नॉट हैव टू सॉल्व दैट इवन, क्योंकि बहुत सिंपल है। यहाँ पे इनपुट रेजिस्टेंस इज इंफिनिटी। ठीक है, क्योंकि अगर आप स्मॉल सिग्नल मॉडल बनाएंगे तो यू विल सी नो रेजिस्टेंस, gate to source is open, therefore input resistance is infinite. What about AV naught? AV naught ke liye hamare paas relationship kya hai? It is minus GM into RD. We know the value of RD, but we do not know the value of GM. GM kaise nikale hain? For GM we have to use the relationship 2ID is 2ID upon V overdrive. Theek hai ji, ID given hai mujhe, I know the value of ID, I know the value of overdrive voltage, so I can find out the value of GM. So GM comes out to be 2 milliampere per volt, and if you put it into the relationship, into the equation, you get AV naught is equal to this equation, okay, which comes out to be 40 volt per volt. Minus क्या represent कर रहा है? क्योंकि common source amplifier है, तो इसमें आपके पास एक negative sign आ रहा होता है, यानी there will be a phase difference of 180 degree, जैसे common emitter amplifier में हमारे पास हो रहा होता है. After AV naught, we have to find out the value of R naught. And R naught is very easy to find out. What is the value of output resistance? It is nothing but your RD. So therefore, your output resistance is 20 kilo ohm. As far as AV is concerned, so for AV, what you need
you need to know the value of load resistance. You have to consider load resistance as well, and this will be pretty similar to this relationship, and AV will be minus GM RD parallel with RL. तो आपके पास ये रिलेशनशिप होगा. इसमें वैल्यूज पुट कीजिए, RD की वैल्यू 20 है, RL की वैल्यू भी 20 है, तो इक्विवेलेंट विल बी सिंपली 10 किलो ओम. ठीक है, और 10 को 20 से मल्टीप्लाई 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, यू विल सी वोल्टेज गेन इज 20 वोल्ट्स पर वोल्ट. वोल्ट पर वोल्ट का क्यों बताते हैं, बता रहे हैं कि दिस इज अ वोल्टेज एम्पलीफायर. ठीक है, एंड फॉर जीवी व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ जीवी स्टूडेंट्स. ठीक है, जीवी इज माय ओवरऑल वोल्टेज गेन. ठीक है, एवी इज माय वोल्टेज गेन फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट, एंड जीवी इज फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट. बट फॉर दिस सर्किट जीवी इज इक्विवेलेंट टू एवी. व्हाई? बिकॉज़ द इनपुट रेजिस्टेंस इज इनफाइनाइट, देयरफॉर द वैल्यू ऑफ जीवी इज माइनस 20 वोल्ट. ओके, तो ये पैरामीटर्स हम निकाल चुके हैं. नेक्स्ट, इट इज सेड दैट इफ टू मेंटेन रीजनेबल लिनियरिटी द पीक ऑफ द इनपुट साइन वेव सिग्नल इज लिमिटेड टू 10% ऑफ 2V ओवरड्राइव. यानी जो इनपुट सिग्नल जो हम अप्लाई करने जा रहे हैं, कहां पर, यहां पे लीनियर रिलेशनशिप मेंटेन रखने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इसको काफी कम वैल्यू रखेंगे. हमारे पास कंडीशन क्या होती थी, VGS शुड बी लेस देन 2V ओवरड्राइव. तो हम सिर्फ 10% इस्तेमाल कर रहे हैं. ठीक है, तो इसका मतलब ये कि हमें सबसे पहले ये वैल्यू निकालनी पड़ेगी, व्हाट इज 10% ऑफ टू टाइम्स वी ओवरड्राइव. आफ्टर दैट हमसे पूछा गया है व्हाट इज द पीक ऑफ द साइन वेव वोल्टेज एट द आउटपुट. तो आउटपुट पे जो एम्पलीफाई होने के बाद वेव फॉर्म आ रही होगी उसकी पीक वैल्यू क्या है. ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले आइडेंटिफाई कर लेते हैं व्हाट इज 10% ऑफ टू वी ओवरड्राइव, एंड दैट कम्स आउट टू बी सिंपली 50 मिलीवोल्ट. इनपुट की जो पीक है दैट इज 50 मिलीवोल्ट. यानी आपके पास अगर आप देखें 0 से 50 मिलीवोल्ट और फिर दोबारा 0 एंड माइनस 50 मिलीवोल्ट, इस तरीके से आपके पास एक इनपुट सिग्नल आपके पास आ रहा है. नाउ अगर आपको आउटपुट चाहिए, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली यू हैव टू मल्टीप्लाई इट द वोल्टेज गेन. ठीक है, बिकॉज जीवी इज नथिंग बट वी नॉट अपॉन वी आई. ठीक है, सो वी नॉट विल बी सिंपली दिस रिलेशनशिप. ठीक है, सो दिस इज योर इनपुट पीक एंड यू हैव टू मल्टीप्लाई इट विद योर वोल्टेज गेन, इट इज 20. माइनस हमने अप्लाई कर दिया क्योंकि वोल्टेज गेन इज इन नेगेटिव, देयरफॉर वी नॉट कम्स आउट टू बी 1 वोल्ट. तो दिस मींस कि आउटपुट की जो पीक आ रही है, आउटपुट सिग्नल जो आपके पास आ रही है, उसकी जो पॉजिटिव पीक आ रही है दैट इज 1 वोल्ट. ठीक है, नेगेटिव की भी अगर मैग्नीट्यूड की बात करें तो दैट विल बी 1 वोल्ट. ठीक है, तो काफी आसान एग्जाम्पल थी, आई होप आपको समझ में आई है. चलिए आगे बढ़ते हैं. सो स्टूडेंट्स, वी हैव सम मोर एग्जाम्पल्स. ये बेसिकली दो एग्जाम्पल है लेकिन दोनों कनेक्टेड हैं. यू समझ लीजिए एक ही सर्किट के दो पार्ट्स हैं, एंड दिस इज योर होम टास्क. इट इज वेरी वेरी इजी एग्जाम्पल. सेम वही सर्किट है जो हमने पिछले लेक्चर के अंदर कॉमन सोर्स एम्पलीफायर का पढ़ा था. ठीक है, पार्ट ए विच इज D7.37, हमसे कहा डिजाइन द सर्किट इन फिगर 7.55B. ठीक है, फॉर द कॉमन सोर्स एम्पलीफायर ऑफ फिगर 7.5A. दिस इज योर सर्किट और ये आपके पास इसका सर्किट आर. वी हैव टू डिजाइन दिस सर्किट. डिजाइन का मतलब ये कि वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ आर डी, वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ आर एस, एंड वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ आर जी वन एंड आर जी टू. कुछ पैरामीटर्स हमें गिवन है. फॉर इंस्टेंस वी टी इज गिवन 1 वोल्ट, के एन इज 4 mA पर वोल्ट स्क्वायर, एंड वी इज इक्वल टू 100 वोल्ट. अच्छा जी, अब यहाँ पे चूंकि वी ए आपको गिवन है, इसका मतलब क्या है कि यू हैव टू कंसिडर आर नॉट. ठीक है, बिकॉज वी ए इज गिवन टू यू. अच्छा, पहले पार्ट में लेकिन साथ आगे कह दिया, आई एम सॉरी, निगलेक्टिंग द अर्ली इफेक्ट. Neglecting the early effect, आपसे कहा गया है डिजाइन फॉर आई डी इक्वल टू 0.5 mA, वी एस इज इक्वल टू 3.5 वोल्ट एंड वी डी इज इक्वल टू 6 वोल्ट. सो ये आपके पास मालूम है आपको, दिस इज योर वी डी इज 6 वोल्ट, द वैल्यू ऑफ वी एस इज 3.5. ठीक है, साथ साथ कुछ और पैरामीटर्स आपको गिवेन है क्या? नहीं, वी नो दैट वी डी डी इज इक्वल टू 15 वोल्ट. ओके, इफ अ करंट ऑफ 2 μA इज यूज इन द वोल्टेज डिवाइडर, यानी यहाँ पे जो करंट फ्लो कर रहे दैट इज 2 μA. मैं आपको पूरी तकरीबन हिंट दे रहा हूँ, यू समझ लीजिए पूरे ही करा रहा हूँ, आपने सिर्फ इसके आंसर निकालने. ठीक है, ओके, इफ दिस करंट इज नोन वी हैव टू स्पेसिफाई द वैल्यूज ऑफ आर जी वन एंड आर जी टू. गिव द वैल्यू ऑफ पैरामीटर्स जी एम एंड आर नॉट एट द बायस पॉइंट. ये जो पॉइंट आपको लिखा हुआ है कि निगलेक्टिंग द अर्ली इफेक्ट, हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि हमारे पास हम सेचुरेशन रीजन के अंदर हैं. ठीक है, और करंट हमारा कांस्टेंट है. ओके, अब हमें क्या करना है, वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंसेस. आप देखें आर डी इज वेरी इजी टू फाइंड आउट. आर डी इज नथिंग बट सिंपली आर डी को अगर आपने निकालना है, दिस विल बी 15 माइनस 6,
विच कम्स आउट टू बी 15 माइनस 6 क्या आएगा हमारे पास 9 वोल्ट्स डिवाइडेड बाय आईडी. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ आईडी? आईडी इज वेयर इज आईडी? आईडी इज 0.5. ठीक है, सो अगर आप से 9 को 0.5 से डिवाइड करेंगे यू विल सी दैट आंसर इज 18 कूलम. इन दिस यू कैन सी द आंसर इज 18 कूलम. सिमिलरली यू कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ आरएस. दिस इज नथिंग बट वीएस डिवाइडेड बाय आईडी. ठीक है, अब क्या है कि आपको RG1 और RG2 के लिए क्या करना पड़ेगा, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है. फॉर RG1 एंड RG2 आपको करना क्या पड़ेगा कि यू हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ दिस गेट वोल्टेज. ठीक है, दिस गेट वोल्टेज हैज टू बी फाउंड आउट यूजिंग द इक्वेशन ऑफ सैचुरेशन. ठीक है, सो आपको आईडी की इक्वेशन यूज करनी पड़ेगी. उससे आपको क्या मिलेगा, यू विल फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ VGS. ठीक है, एंड VGS इज नथिंग बट VG माइनस VS. ठीक है, आप VGS जब निकाल लेंगे, once you find out the value of VGS, sorry, this is VS, ठीक है, once you have the value of VGS, you already have the value of VS, from there you can find out the value of VG, ठीक है, तो आपके पास VG की value आ जाएगी, और फिर आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको voltage divider apply करना है, and VG is given by, VG की equation क्या हो जाएगी, VG is equal to, और आप चाहें तो सीधा सीधा वोल्टेज डिवाइडर, डायरेक्ट वोल्टेज डिवाइडर की भी जरूरत नहीं, आप चाहें तो लगा सकते हैं. वीजी, वंस यू हैव फाउंड आउट द वैल्यू ऑफ वीजी, यू कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ आरजी1 एज वेल. व्हाई? बिकॉज़ यू नो दिस वोल्टेज, ठीक है, दिस इज 15, ठीक है, दिस आरजी1 विल बी नथिंग बट 15 माइनस वीजी डिवाइडेड बाय दिस करंट ऑफ 2 माइक्रो एम्पीयर. इससे आप आरजी1 आ जाएगी, एंड सिमिलरली यू कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ आरजी2. एज फार एज जीएम इज कंसर्न, दिस इज नथिंग बट 2 आईडी डिवाइडेड बाय वीओ ड्राइव, और वीओ ड्राइव भी आप इक्वेशन से निकाल लेंगे. सो इट इज वेरी इजी टू फाइंड आउट. पार्ट बी में आपने क्या करना है स्टूडेंट्स, इसके यू हैव टू फाइंड आउट द इनपुट रेजिस्टेंस ऑफ दिस सर्किट. इनपुट रेजिस्टेंस इज नथिंग बट RG1 पैरेलल विद RG2. ठीक है, आउटपुट रेजिस्टेंस क्या होगी, आउटपुट रेजिस्टेंस इज क्या होने जा रही है, दिस विल बी RD बेसिकली. ठीक है, अगर आप R0 के इफेक्ट को इंक्लूड करना चाहते हैं तो RD पैरेलल विद R0, एंड ओवरऑल वोल्टेज गेन यू कैन ऑल्सो फाइंड आउट यूजिंग द एक्सप्रेशन विच वी ड्राइव. सो यू सी दिस इज एन ईजी एग्जाम्पल. बस आपने इसको मॉडल, चाहे तो मॉडल बनाए चाहे तो मॉडल ना बनाए, मॉडल आप अपनी आसानी के लिए बनाते हैं. ठीक है, अगर आप मॉडल बनाए बगैर करना चाहते हैं तो उसके बगैर भी कर सकते हैं. आई प्रेफर कि आप मॉडल बनाए और उसके बाद इसको सॉल्व कीजिए. ओके, देन आफ्टर दैट वी कैन डिस्कस अ कॉमन सोर्स एम्पलीफायर विद अ सोर्स रेजिस्टेंस, जैसा हमने कॉमन एमिटर के केस में किया था. अब हमने क्या किया, वी हैव इंक्लूडेड दिस RS एज वेल. अब नाउ व्हाट इज हैपनिंग कि वी हैव एन रेजिस्टेंस RS व्हिच विल बी आल्सो पार्ट ऑफ आवर AC एनालिसिस. ठीक है, तो जब हम इसका मॉडल बनाएंगे, और इसमें हम कौन सा मॉडल बनाते हैं, वी ड्रॉ द T मॉडल बिकॉज ऑफ द ईज. ठीक है, यहाँ पे T मॉडल बनाना हमारे लिए ज्यादा आसान रहता है फॉर एनालिसिस. जब आप T मॉडल बनाएंगे तो ये आपका मॉडल आ जाएगा. ठीक है, हैव अ लुक, ये आपके पास मॉडल का पार्ट है, और बकिया जैसे मैंने आपको चीजें बताई हैं वैसे ही कनेक्ट हुई है. ठीक है, सो RG इज कनेक्टेड लाइक दिस. RG वैसे के वैसे कनेक्टेड है. RD और RL पैरेलल में हो जाएंगे. क्यों? बिकॉज कपलिंग कैपेसिटर CC2 आपके पास शॉर्ट हो जाएगी. दिस विल बी शॉर्ट सर्किटेड, दिस विल बी शॉर्ट सर्किटेड, दिस विल बी एंड सो विल बी CC1. ठीक है, तो ये आपके पास T मॉडल आ जाएगा. वंस यू हैव द T मॉडल, वी कैन सिंपली एनालाइज दिस टू फाइंड आउट द इक्वेशंस. ओके, हम यहाँ पे कॉमन सोर्स एम्पलीफायर की एनालिसिस करने जा रहे हैं, बट यूजिंग अ रिलेटिवली मोर सिंपलर एग्जाम्पल. ठीक है, ये हमारे पास आप देख सकते हैं सर्किट है. आप जो पीछे सर्किट है उसके ऊपर भी कर सकते हैं. 7th एडिशन में एनालिसिस इजियर वाले की हुई हुई है. आप बाकी एडिशन में देखेंगे तो आपको प्रीवियस जो सर्किट है उसकी मिल जाएगी. ठीक है, इट्स एग्जैक्टली द सेम. द ओनली द इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज कि आपको पता चले कि आपकी अप्रोच क्या होने जा रही है. सो फॉर दिस गिवन सर्किट, ठीक है, आपके पास क्या होने वाला है, यू हैव टू ड्रॉ द T मॉडल. और T मॉडल आपके पास यहाँ आपको दिखाया गया. Have a look at the input resistance. Input resistance क्या होने वाली है? Same उसी तरीके से circuit है. Input resistance is infinite because the gate current is zero. VGS is open circuited. ठीक है? अगर आपके पास यहाँ कोई resistance connected नहीं in a MOSFET, always remember कि आपके पास input resistance will be infinity. What about output resistance? Output resistance is also pretty easy to understand. This is nothing but RD. हमने R0 को यहाँ include नहीं किया. क्यों? क्योंकि उससे analysis हमारी डिफिकल्ट हो जाती. फॉर इंस्टेंस, अगर हमें R0 बनाना होता तो हम कहाँ लगाते स्टूडेंट्स? दिस वुड हैड बीन अवर R0. हम यहाँ R0 लगाते हैं. अब इस केस में क्या होता, अब आपके पास R0 एंड RD आर नॉट इन पैरेलल विद ईच अदर, देन आउटपुट रेजिस्टेंस इज आल्सो नॉट इक्वल टू RD.
फिर जो आपको एनालिसिस करनी पड़ती है वो रिलेटिवली थोड़ी सी हेक्टिक होती है, इस वजह से हमने उसको कंसिडर नहीं किया है इस कोर्स के अंदर। ओके देन, नाउ ये जो आपके पास रिलेशनशिप है ये किस तरीके से आया है, हैव अ लुक VGS और V इनपुट के दरमियान। देखिए आप इफ यू हैव अ लुक, VI इज द इनपुट वोल्टेज व्हिच इज अपीयरिंग बिटवीन गेट एंड ग्राउंड। ठीक है, ये आपके पास गेट है और ये आपके पास ग्राउंड है, और अगर यहाँ पे इक्विवेलेंट सर्किट में देखें तो इनके दरमियान जो रेजिस्टेंसेस है वो कौन सी है हमारे पास, 1 ओवर GM है और एक RS है। 1 ओवर GM इट इज द रेजिस्टेंस फ्रॉम द मॉड्यूल, सो दिस इज द ओवरऑल वोल्टेज VI और ये डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है बिटवीन 1 ओवर GM एंड RS। इफ यू हैव अ लुक, दिस 1 ओवर GM एंड RS आर गोइंग टू बी इन सीरीज, सो वी कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ VGS, द स्मॉल VGS बाय सिंपली यूजिंग वोल्टेज डिवाइडर। क्यों? क्योंकि देखिए ना, ये यहाँ पे वोल्टेज क्या आ रहा है इन दो पॉइंट्स के दरमियान, दिस इज योर VI, ठीक है, एंड द टू रेजिस्टेंसेज आर इन सीरीज, ये रेजिस्टेंस और ये रेजिस्टेंस दोनों सीरीज में, तो वोल्टेज डिवाइडर अप्लाई कर सकते हैं। इफ यू अप्लाई यू विल सी दैट VGS इज गिवन बाय दिस रिलेशनशिप, सो इट इज 1 ओवर GM अपॉन 1 ओवर GM प्लस R ऑफ S। इससे आपको ये रिलेशनशिप यहाँ पता चल जाएगा, ठीक है, सो VGS कम्स आउट टू बी इक्विवेलेंट टू VI डिवाइडेड बाय 1 प्लस GM इनटू RS। आई होप ये आपको यहाँ पे क्लियर है, ठीक है जी। ओके स्टूडेंट्स, सो वी नो द इनपुट एंड आउटपुट रेजिस्टेंस, अब हमें क्या करना है, वी हैव टू फाइंड आउट द वोल्टेज गेन्स, और वोल्टेज गेन्स के लिए हमने क्या करना है, वी हैव टू स्टार्ट विद द आउटपुट इक्वेशन फॉर आउटपुट वोल्टेज। सो आउटपुट पे मेरे पास क्या है, वी हैव दिस रेजिस्टेंस RD एंड बाय ओम्स लॉ V इज इक्वल टू I इनटू R, लेकिन I कौन सा है, करंट व्हिच इज फ्लोइंग हियर, एंड दिस इज इक्वल टू -I बाय बिकॉज ऑफ KCL। सो अगर आप इस नोट पे KCL अप्लाई करेंगे, यू विल सी RD में जो करंट फ्लो कर रहा है दिस इज -I, ठीक है, सो देन V नॉट इज इक्वल टू -I इंटू RD। वट इज I? I इज द करंट विच इज फ्लोइंग, ठीक है, द ड्रेन करंट विच इज ऑल्सो इक्वल टू द सोर्स करंट, ठीक है जी। अगर आप यहाँ पे देखें इस सर्किट में, दिस I कैन बी एक्चुअली फिगर्ड आउट, दिस कैन बी एक्चुअली रिटन एज द वोल्टेज across these two points divided by the total resistance. So I कौन से? I is here. And यहाँ पे कौन सा voltage appear हो रहा है? This is VI. So I is nothing but VI upon 1 upon GM plus R of S. इस equation से we get this equation. And if you simply place this equation into this, you will see that V naught is equal to minus GM RD upon 1 plus GM RS. ठीक? Now let's find out the voltage gain AV naught. चूंकि हमने आर एल को नहीं देखा, वी ट्राई टू फाइंड आउट ए वी नॉट। सो वी नॉट की इक्वेशन में इफ यू प्लेस दिस इक्वेशन, यानी कि माइनस जी एम आर डी अपॉन वन प्लस जी एम आर एस इंटू वी आई, यू विल सी दैट वी आई एंड वी आई विल कैंसिल आउट ईच अदर, एंड दिस इज द इक्वेशन विच यू गेट। सो हियर यू सी दैट ए वी नॉट इज इक्वल टू माइनस जी एम आर डी डिवाइडेड बाय अ टर्म विच इज वन प्लस जी एम आर एस। सो यहाँ क्या हो रहा है, आपके पास वोल्टेज गेन आपके पास कम हो रहा है एज कम्पेयर टू कॉमन सोर्स एम्पलीफायर, बिकॉज फॉर अ कॉमन सोर्स एम्पलीफायर आपके पास जो गेन था वो क्या था, जी एम आर डी था, अगर आप आर नॉट को निग्लेक्ट कर दें, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, गेन कम हो रहा है, तो ये तो एक डिसएडवांटेज नहीं हो गया हमारे पास, एग्जैक्टली इट इज अ सॉर्ट ऑफ स्मॉल डिसएडवांटेज, लेकिन इसकी वजह से जो एडवांटेज हमारे पास मिलता है वो यहाँ पर है। लुक यहाँ पे क्या हो रहा है मेरे पास, ये इस इक्वेशन को देखिए, हमारे पास दिस इज फॉर कॉमन सोर्स विद आर एस, ठीक है, लेकिन कॉमन सोर्स एम्पलीफायर के लिए अगर आप देखें तो फॉर अ कॉमन सोर्स एम्पलीफायर VI was or VGS was equal to VGS small VGS small VGS, ठीक है, so small VGS is equal to VI the common source amplifier, यानी you had to make sure कि VI should be very small, why, because small signal condition है that VGS should be less than 2 times V overdrive, ठीक है, VGS को हमें कम से कम रखना है, we have to make sure that VGS is as small as possible, ठीक है, इसका मतलब ये कि you had to keep VI very very small in common source amplifier. But in this circuit, we have the advantage कि हमारे पास it is VI divided by 1 plus GM RS. So अब यहाँ पे comparatively आप VI को थोड़ा सा ज़्यादा रख सकते हैं. So you have more freedom for input. You can apply a relatively larger input signal, thus offering you more stability. ठीक है जी? Okay जी. So अब अगर हम AV not निकालना, AV not की equation को दोबारा लिखना चाहें तो इस तरीके से भी लिख सकते हैं. ठीक है? Minus RD upon 1 upon GM plus RS. जीएम को कॉमन लिया गया है न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर से, तो ये इक्वेशन आ गई है। इससे हमारे पास एक बड़ा इंटरेस्टिंग रिजल्ट आता है, सो वी कैन सी दैट एवी नॉट इज इक्विवेलेंट टू द रेशियो ऑफ टू रेजिस्टेंसेस। कौन सी रेजिस्टेंस? एक जो मुझे
ड्रेन में नजर आ रही है, ड्रेन में कौन सी है, आरडी, और दूसरी जो मुझे सोर्स पे नजर आ रही है कहां पर, अपने स्मॉल सिग्नल मॉडल में। तो दिस इज सिंपली आरडी अपॉन 1 अपॉन जीएम प्लस आरएस, व्हिच इज इक्वल टू टोटल रेजिस्टेंस इन ड्रेन डिवाइडेड बाय द टोटल रेजिस्टेंस इन सोर्स। ठीक है जी, तो ये हमारे पास रिलेशन आ गया फॉर एवी नॉट। ओके, सो हमारे पास एवी का ये रिलेशनशिप आ चुका है, वी नो द रिलेशनशिप, दिस इज फॉर एवी, क्योंकि अब अगर हम आरएल को इंक्लूड कर रहे हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, आरडी विल बी इन पैरेलल विद आरडी, आरएल एंड आरडी विल बी इन पैरेलल विद ईच अदर, और इट कैन बी रिटन डाउन यूजिंग दिस एक्सप्रेशन। ठीक है, आप कोई भी इक्वेशन लिखे हैं, सब की सब एक ही है। नाउ लेट्स सॉल्व एन एग्जांपल, बट बिफोर गोइंग ऑन टू द एग्जांपल, व्हाट डू यू थिंक, व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ जीवी, क्या ख्याल है जीवी के बारे में, जीवी इज माई ओवरऑल वोल्टेज गेन एंड दिस विल बी एग्जैक्टली सेम एज ए वी, वाई, बिकॉज माई इनपुट रेजिस्टेंस इज इंफिनिटी बिकॉज ऑफ दिस फैक्ट। ठीक है, देयर फोर आवर वी आई इज इक्वल टू वी सिग्नल। ठीक है, इस वजह से जीवी इज इक्वल टू ए वी। ठीक है, लेट्स एक्सप्लोर दिस इन आवर एग्जाम्पल। सो हेयर इज एक्सरसाइज 7.23, और 7.23 में इट रेफर्स टू एक्सरसाइज 7.21, जहाँ पे हमने एक इनपुट सिग्नल अप्लाई किया था, वी सिग्नल वॉज 50 मिली वोल्ट एंड आउटपुट सिग्नल वॉज 1 वोल्ट पीक। ठीक है, अब हम कहते हैं अज्यूम दैट फॉर सम रीजन वी नाउ हैव एन इनपुट सिग्नल दैट इज 0.2 वोल्ट पीक। ठीक है, यानी वी सिग्नल की वैल्यू कितनी है, दिस इज 0.2 वोल्ट, एंड दैट वी विश टू मॉडिफाई द सर्किट टू कीप वीजीएस अनचेंज्ड। अच्छा जी, इसका मतलब क्या है बेसिकली, ठीक है, वीजीएस हमने जो यानी जो पीछे में वीजीएस की वैल्यू निकाली थी वो सेम वही होनी चाहिए। ठीक है, पिछले सर्किट के अंदर यानी एक्सरसाइज 7.2 में जो हमने वैल्यू निकाली थी वही सेम वैल्यू हमें यहाँ पे रखनी है। ओके, क्योंकि अगर वीजीएस की वैल्यू बढ़ेगी तो आपके पास नॉन लिनियर इफेक्ट आना शुरू हो जाएगा जिसकी वजह से डिस्टॉर्शन आएगी। अब पूछ रहे हैं कि व्हाट वैल्यू शुड वी यूज फॉर आरएस, यानी इस सर्किट में ये एक्चुअली पुराना सर्किट है हमारे पास जिसमें हमारे पास देयर वाज नो आरएस, अब हम क्या करने जा रहे हैं। अच्छा, इस सर्किट में बाय द वे वीआई इज इक्वल टू वीजीएस। ठीक है, अब नए सर्किट में हमारे पास ऐसा नहीं है, अब कह रहे हैं कि अब अगर आप एक नया सर्किट यूज करें जिसमें आरएस हो वो क्या वैल्यू होनी चाहिए। ठीक है, अब देखिए ये हमारे पास नया सर्किट है, अब इसमें हमारे पास आरएस भी इंक्लूडेड है एंड हियर वी नॉट वी इन इज नॉट इक्वल टू वीजीएस। ठीक है, सो अगर हम इसके मॉडल को देखें तो ये हमारे पास इसका टी मॉडल है, हियर यू सी दैट दिस इज योर वी आई एंड दिस इज योर वीजीएस एंड दे आर रिलेटेड विद ईच अदर बाय वोल्टेज डिवाइडर, और वोल्टेज डिवाइडर क्या था, वीजीएस इज इक्वल टू 1 अपॉन जीएम प्लस आरएस इनटू वीआई। ये वो एडवांटेज है जो हमने पिछले स्लाइड में भी डिस्कस किया था, सो वीजीएस इज इक्वल टू वीआई अपॉन 1 प्लस जीएम आरएस। अब इस सर्किट में हमसे कहा गया है हमें वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ आरएस, व्हाट डू वी नो दैट वीजीएस इज द सेम, तो जो हमने पिछले एग्जांपल में वीजीएस की वैल्यू यूज की थी वही वैल्यू हमें यहाँ पे यूज करनी होगी। ठीक है, जीएम की वैल्यू भी सेम है, देयर इज नो चेंज। ठीक है, एंड वीआई की वैल्यू अब यहाँ पे कितनी हो गई है, पहले हमारे पास 50 मिली वोल्ट थी, अब हमारे पास जो वीआई की वैल्यू है वो हमारे पास क्या है, वी हैव टू फाइंड आउट कि वीआई की क्या वैल्यू है। ठीक है, इनफैक्ट वीआई की वैल्यू हमें गिवन है, किस तरीके से गिवन है अभी हम देखते हैं। सी, पहले जीएम को देखते हैं, जीएम वॉज गिवन टू अस, हमने पीछे आइडेंटिफाई किया था जीएम हमें मालूम है, एंड वॉट इज वीआई, वीआई इज इक्वल टू 200 मिली वोल्ट, क्यों, बिकॉज वीआई इज इक्वल टू वी सिग्नल इस सर्किट में, हैव अ लुक, बिकॉज़ इनपुट रेजिस्टेंस इज इनफिनिटी, देयरफॉर दिस वीआई इज इक्वल टू वी सिग्नल। तो अब मुझे वीआई मालूम है, मुझे वीजीएस की वैल्यू मालूम है, मुझे जीएम की वैल्यू है, तो मैं सिंपली वैल्यू पुट करूंगा इस इक्वेशन के अंदर, फ्रॉम दिस इक्वेशन आई विल बी एबल टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ आरएस, पुट कीजिए। ठीक है, वीजीएस इज 50 मिली वोल्ट फ्रॉम प्रीवियस एग्जांपल, ये प्रीवियस एग्जांपल में क्या था हमारे पास, वी सिग्नल वाज इक्वल टू VGS is equal to V input था सब कुछ वहां पे, so वहां पे हमारे पास VGS was 50 millivolt, so आप अगर इस equation में put करेंगे you will see that RS comes out to be 1.5 kilo ohms, so ये same वही discussion है जो हमने पिछली slide में किया था, यहाँ पे एक example के जरिए भी हमने कर लिया। Next part is we have to find out the value of GV, let's find that out. Now how should we find out the value of GV? GV के लिए हमें पहले AV निकालना पड़ेगा, क्योंकि we know for this circuit GV is equal to AV, why? Because input resistance is infinity, therefore V input is equal to V signal. बार बार मैं आपके सामने ये discussion कर रहा हूँ ताकि आपको clarity मिल जाए। ठीक है जी? Okay. So AV was nothing but total resistance in drain. Drain में हमारे पास एक resistance RD है और एक RL भी आएगी, क्योंकि exercise 7.2 में we had an RL as well. RL was 20 kilo ohm. So it will be RD parallel with RL divided by 1 upon GM plus R of S.
वैल्यूज पुट कीजिए एंड यू विल गेट द वैल्यू ऑफ योर एवी विच इज ऑल्सो इक्वल टू जी वी एंड आंसर कम्स आउट टू बी माइनस फाइव. माइनस फाइव किस तरीके से आ रहे हैं? आर डी इज 20 किलो ओम, आर एल इज 20, तो 20 और 20 पैरेलल में 10 हो जाएंगे. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ 1 ओवर जीएम? इट इज 0.5, 1 ओवर 0.5, ठीक है. सॉरी, जीएम की वैल्यू आपके पास कितनी है? 2 है, सो 1 अपॉन 2 इज 0.5. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ आर एस? 1.5. सो 1.5 और 0.5 कितने हो जाएंगे? 2. सो आपके पास क्या हो जाएगा? 10 डिवाइडेड बाई 2. सो आंसर कम्स आउट टू बी माइनस 5 वोल्ट पर वोल्ट. लास्टली, व्हाट विल बी द पीक सिग्नल एट द आउटपुट बिकम्स? ठीक है, सिंपली आप जीवी को मल्टीप्लाई कर दें बाय वी सिग्नल. ठीक है, मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको रिजल्ट मिल जाएगा. जीवी इज योर 5, ठीक है, और वी आई इज नथिंग बट योर वी सिग्नल इज 0.2, यानी कि 200 मिलीवोल्ट्स. सो यू सी आउटपुट पीक रिमेंस द सेम, दिस इज 1 वोल्ट. ठीक है जी, सो आई होप इससे आपको कॉमन सोर्स विद आर एस की एग्जाम्पल भी हमने कर ली, थोड़ी सी और क्लैरिटी आ गई होगी और अब ये कंसेप्ट थोड़ा सा आपको मजीद क्लियर हो गया होगा. कॉमन गेट एम्पलीफायर हम नहीं पढ़ने जा रहे हैं इस कोर्स में, हम कॉमन गेट नहीं कंसिडर करेंगे क्योंकि कॉमन गेट बेसिकली इज यूज फॉर इट्स एक्सलेंट हाई फ्रीक्वेंसी परफॉर्मेंस. ठीक है, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स का आउटस्टैंडिंग होता है और इस वजह से यूज किया जाता है. और फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स इज नॉट पार्ट ऑफ दिस कोर्स, देयरफॉर वी आर नॉट गोइंग टू डिस्कस कॉमन गेट एम्पलीफायर, बट द सर्किट कैन बी सीन हियर. यहाँ पे हम क्या करते हैं कि वी अप्लाई अवर इनपुट सिग्नल एट द सोर्स एंड वी गेट आउटपुट फ्रॉम ड्रेन, सो द गेट इज ग्राउंडेड. ठीक है, यहाँ पे हम कोई भी मॉडल बना सकते हैं. रिमेंबर, मॉडल आपको कोई भी बनाने को आ सकते हैं, इट डजेंट मैटर कि आपने कॉमन गेट कोर्स का हिस्सा है या नहीं. यू शुड नो हाउ टू ड्रॉ द स्मॉल सिग्नल मॉडल. आपसे कहा जाए इसका पी मॉडल बनाए, आपसे कहा जाए इसका पाई मॉडल बनाए, तो यू शुड बी एबल टू ड्रॉ द मॉडल्स. सो हियर यू सी दिस इज द टी मॉडल ऑफ अ कॉमन गेट एम्पलीफायर. ठीक है, हमने आर नॉट को इंक्लूड नहीं किया है, अगर कहा जाए तो हम आर नॉट को इंक्लूड करेंगे और आर नॉट विल बी बिटवीन योर ड्रेन एंड सोर्स. ठीक है जी, एट द एंड वी आर गोइंग टू डिस्कस कॉमन ड्रेन और द सोर्स फॉलोअर एम्पलीफायर. एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है जिसको हम यहाँ देख रहे हैं. बेसिकली वी आर मोर इंटरेस्टेड इन कॉमन सोर्स एम्पलीफायर एंड कॉमन सोर्स विद आर एस, बट हम कॉमन ड्रेन को भी यहाँ डिस्कस करने जा रहे हैं. ठीक है, चूंकि हम बीजेटी में डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं तो यहाँ पे काफी एक मुख्तसर डिस्कशन हमारे लिए इज इनफ. सो कॉमन ड्रेन एम्पलीफायर, जिसे सोर्स फॉलोअर भी कहा जाता है, इट ऑफर्स वेरी हाई इनपुट रेजिस्टेंस. इफ यू हैव अ लुक एट द गिवन सर्किट यू विल सी दैट इनपुट रेजिस्टेंस इज इनफाइनाइट. ठीक है, एंड द आउटपुट रेजिस्टेंस इज वेरी लो. अभी आउटपुट रेजिस्टेंस यहाँ से आपको क्लियर नहीं हो रही, बट वी विल ड्राइव इट. ठीक है, और इसका जो वोल्टेज गेन होता है दैट इज लेस देन 1 बट क्लोज टू यूनिटी. सो इट्स मीन्स इसका जो वोल्टेज गेन है वो मैक्सिमम 1 हो सकता है, वो भी नहीं होता प्रैक्टिकली. तो देन व्हाई डू वी नीड दिस? वी नीड दिस एज अ बफर एम्पलीफायर, वोल्टेज बफर एम्पलीफायर, जिसका कंसेप्ट हमने बीजेटी के अंदर डिस्कस किया था. दैट इज द सेम सेम कंसेप्ट जो यहाँ पे भी चल रहा है. ठीक है, तो एक हाई इनपुट रेजिस्टेंस को एक लो आउटपुट रेजिस्टेंस के साथ आप कनेक्ट करने जा रहे हैं सो दैट कि आपका वोल्टेज सिग्नल ड्रॉप बहुत ज्यादा ना हो. अगर डायरेक्टली कनेक्ट कर देंगे तो सिग्नल ड्रॉप सिग्निफिकेंट आ जाएगा, जैसे हमने बीजेटी में भी डिस्कस किया था. देयरफॉर वी नीड बफर एम्पलीफायर. ठीक है जी, अब हमारे पास क्या करना है? मल्टी स्टेज एम्पलीफायर होते हैं तो वहां पे यू हैव मल्टीपल कॉमन सोर्स एम्पलीफायर एंड एट द एंड यू मे फाइंड अ कॉमन ड्रेन और द सोर्स फॉलोअर एम्पलीफायर. अब क्या करें जी, इसका मॉडल बने. सो मॉडल हम बनाने के लिए वी सेलेक्ट टी मॉडल एंड नाउ इफ यू हैव अ लुक दिस इज योर टी मॉडल. ठीक है, देखिए आराम से तसल्ली से देखिए इस टी मॉडल को, दिस इज द पार्ट. ठीक है, और उसके बाद बकिया कनेक्शंस बिल्कुल वही है. सो आर सिग्नल, वी सिग्नल एंड दिस इज योर आर एल. ठीक है, अब यहाँ पे देखिए व्हाट इज योर इनपुट रेजिस्टेंस. एज डिस्कस इनपुट रेजिस्टेंस इन्फिनिटी. व्हाट अबाउट द आउटपुट रेजिस्टेंस? इफ यू सी फ्रॉम दिस टर्मिनल यू विल सी दैट द आउटपुट रेजिस्टेंस इज नथिंग बट 1 ओवर जीएम. आउटपुट रेजिस्टेंस इज 1 ओवर जी एम. ठीक है, और तो इस वजह से जिसकी आउटपुट रेजिस्टेंस होती है वो आपको नजर आ रही है, इट इज रिलेटिवली लो. ठीक है, कोई बहुत ज्यादा वैल्यू नहीं होती, काफी लो वैल्यू होती है. यही वजह है कि दिस इज वेरी प्रेफर्ड व्हेन यू वांट टू यूज इट एज अ वोल्टेज बफर. बाकी एनालिसिस अगली स्लाइड में करते हैं. ओके स्टूडेंट्स, तो इस सर्किट के लिए हमें जो जैसे करेक्टरिस्टिक्स हम निकालते हैं, एक हमें क्या चाहिए होती है? इनपुट रेजिस्टेंस. ठीक है, इनपुट रेजिस्टेंस हमें मालूम है इट इज इन्फिनिटी. ठीक है, अगर यहाँ पे RG1 RG2 लगे हुए होते हैं तो क्या होता है? RG1 पैरेलल विद RG2. अच्छा जी, अब वोल्टेज गेन कैसे निकालें? वोल्टेज गेन इज V0 अपॉन VI. तो यहाँ पे एक रिलेशन हमें मिल रहा है. देखिए V0 हम किन पॉइंट के दरमियान ले रहे हैं? रिमेंबर, हमने R0 को डिस्कस नहीं किया, R0 हमने कनेक्ट नहीं किया. सो
here this is your V naught across this terminal jo load hai, and this is your VI. If you see 1 over GM and RL are in series with each other, और इनके अक्रॉस वोल्टेज कितना आ रहा है, दिस ओवरऑल वोल्टेज इज वी आई. सो यहाँ पे बड़ी आसानी के साथ आई है रिलेशनशिप बिटवीन वी आई एंड वी नॉट बाय सिंपली अप्लाइंग द वोल्टेज डिवाइडर. तो जब आप वोल्टेज डिवाइडर अप्लाई करेंगे, यू विल गेट योर रिलेशनशिप बिटवीन वी नॉट एंड वी आई, एंड दिस कम्स आउट टू बी आर एल. देखिए आर एल डिवाइडेड बाई आर एल प्लस 1 ओवर जी एम इक्वल टू वी नॉट अपॉन वी आई. ठीक है, ये बेसिकली कहाँ से है, दिस इज बिकॉज ऑफ वी डी आर. ये हमारे पास जो बेसिक रिलेशनशिप आया है, दिस इज फ्रॉम वी डी आर. सॉरी ऊपर लिखा हुआ भी है बट मैंने आपको दोबारा यहाँ पे बता दिया. ओके, सो वी नाउ हैव द वैल्यू ऑफ ए वी. और अगर हम ए वी नॉट की बात करें विदाउट लोड, तो देन द वैल्यू ऑफ ए वी नॉट कम्स आउट टू बी 1. ठीक है, आप इसको यहाँ पे चेक करके भी देख सकते हैं. अच्छा जी, अब हमारे पास फाइनली द आउटपुट रेजिस्टेंस विच इज 1 ओवर जी एम. वॉट नेक्स्ट, इट्स जी वी. अगेन इस केस में भी हमारे पास जी वी इज इक्वल टू ए वी, क्योंकि माई इनपुट रेजिस्टेंस इज इन्फिनिटी एंड देयर फॉर वी सिग्नल इज इक्वल टू वी आई. तो आप देख सकते हैं बड़ी आसानी के साथ हमने इसकी एनालिसिस की है, कोई ज्यादा डिफिकल्टी हमें नहीं हुई. ओके, नाउ इट्स टाइम टू सॉल्व एन एग्जाम्पल. ठीक है, एक एग्जाम्पल कर लेते हैं कॉमन ड्रेन की भी, ताकि हमारे पास ये बात में हमारे जहन में नहीं है कि हमने कॉमन ड्रेन की कोई एग्जाम्पल नहीं की. So we have a MOSFET which is connected in the source follower configuration, यानी कि common drain. ठीक है जी, source follower का मतलब होता है it is common drain and employed as the output stage of a cascaded amplifier. ठीक है, यही मैं आपको CP में समझा रहा था कि अगर आपने use करना है cascaded तो आपको फिर दो stages use करनी पड़ेगी, एक gain के लिए और दूसरा buffer के लिए. It is required to provide an output resistance of 200 ohm. So output resistance is 200 ohm. We know that. If the MOSFET has K and dash 0.4 milliampere per volt square and is operated at VO drive is equal to 0.25 volt, find W or L ratio. ठीक है? Also specify the DC bias current ID. If the amplifier load resistance varies over the range 1 kilo to 10 kilo ohm, what is the range of GV of the source follower? बड़ा आसान सा सवाल है. ठीक है? So हमें मालूम है कि output resistance किसके बराबर होती है? Output resistance is equal to 1 over GM. And we know that R naught is given as 200 ohms. ठीक है? तो इससे हम क्या कर लेंगे? We are able to find out the value of GM. Once we know the value of GM, what we can do, we can find out the value of this term W over L by using the expression for GM. और GM की क्या equation होती है? It is ID over VGS given by this relationship. ठीक है? अब क्या है हमारे पास, तमाम पैरामीटर्स गिवन है. K and dash is here and this is your K and dash. ये कौन से पैरामीटर है आपके पास? This is your K and dash. You know the value of this parameter, you have your GM, then you can find out the value of VGS minus VT. ठीक है, sorry, the value of VGS minus VT is also given to you. This is your overdrive voltage which is 0.25. इससे you can find out the value of W over L. और exactly यही हमने किया है in order to find out the value of W over L. After that we have to find out the value of DC bias current. We are using it in, as an amplifier in saturation region. तो ID की equation put कीजिए सीधा सीधा and you will find out the equation. चाहे तो आप वहां से कर लें और आप चाहे तो आप यहां से भी कर सकते हैं using this relationship of GM. So GM is 2ID upon VO drive. We know the value of drain. ठीक है, ID. Sorry, we have to find out the value of ID. We know the value of GM and we know the value of overdrive voltage. इससे आप क्या कर सकते हैं, यू आर एबल टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ आई डी एज वेल. फाइनली आखिर में हमसे कहा है कि व्हाट इज द, जब लोड को वेरी करें अगर हम 1 किलो से 10 किलो के दरमियान, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ जीवी. और जीवी की एक्सप्रेशन क्या है हमारे पास, आर एल अपॉन आर एल प्लस 1 ओवर जी एम. सो यू हैव डिफरेंट वैल्यूज फ्रॉम 1 किलो टू 10 किलो ओम. सो इफ यू पुट इन 1 किलो ओम यू विल गेट दिस आंसर. ठीक है, सो इट इज 1000, सॉरी दिस इज एक्चुअली 10000. ठीक है, लोड हमारे पास कितने हैं जी, आई एम सॉरी दिस इज 1000. सो 1000 डिवाइडेड बाय 1000 प्लस 200, व्हाट इज दिस 200? 200 इज योर दिस रेजिस्टेंस आर नॉट. ठीक है, इस रिलेशन को यूज करके आप निकाल सकते हैं और इट इज सिंपली द वैल्यू ऑफ 1 ओवर जी एन. और अगर आप आर एल की वैल्यू फॉर इंस्टेंस 10 किलो ओम पुट करेंगे तो क्या होगा आपके पास, दिस जी वी इज फर्दर इम्प्रूव टू 0.98. ठीक है, सो आई होप ये भी आपको क्लियर हो गया होगा. यू सी काफी आसान एग्जाम्पल थी और इंशाल्लाह आपको आसानी से समझ में आ गई होगी. स्टिल इफ यू हैव क्वेश्चंस फील फ्री टू ईमेल मी.
With this, the topic of MOSFET is alhamdulillah finished. We have covered all the topics which we were supposed to do. We discussed the basic working principle, the internal structure, and apart from that, we had the detailed DC analysis. And then in this week, we have also covered the AC analysis or the small signal analysis of MOSFET. AC analysis हमने बड़ी आसानी से कर ली थी क्योंकि it was exactly a copy of the AC analysis for MOSFET for BJTs. Therefore, हमें ज़्यादा time नहीं लगा. So before we end this lecture and start the new topic of operational amplifier, I want to provide you a brief summary or a brief comparison between MOSFET and BJT. देखिए आपने observe किया होगा कि MOSFET is a unipolar device. गालिबन हमने पहले भी discuss किया था. Why is it called a unipolar device? Because यहाँ पे जो आपका channel है उसमें either it has only electrons or holes. ऐसा नहीं है कि holes भी हैं और electrons भी हैं. BJT में ऐसे ही होता था. So it was a bipolar device. ठीक है? NMOS में channel is of electron, PMOS में channel is of holes. So therefore MOSFET is called a unipolar device. MOSFETs को voltage control devices, whereas BJT क्या है हमारे पास? Current control devices. MOSFET को क्यों कहा जाते हैं voltage control device? क्योंकि जो आपके पास VGS है for instance, उस VGS को vary करके या VDS को vary करके आप MOSFET के parameters को change करते हैं. MOSFET को drive कर सकते हैं different modes के अंदर. And जब power की बात होती है तो MOSFET के अंदर चूंकि drain current आपके पास comparatively कम होता है, ठीक है, तो it requires little power than BJT. ठीक है, आपके पास BJT के अंदर power consumption ज़्यादा होती है, MOSFET offers relatively less power consumption. ठीक है, और MOSFET fabrication के लिहाज से एक outstanding technology है कि आप एक छोटी सी चिप के ऊपर लाखों करोड़ों आप MOSFETs बना सकते हैं. So जो उसकी technology है fabrication की, जो कि आप आगे एडवांस कोर्सेज में पढ़ेंगे, वी विल सी कि MOSFET को कितनी बेहतर तरीके के साथ आप मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस कितना आसान है, कितना सिंपल है, और ये MOSFET ही की वजह से आपके पास जो माइनेचराइजेशन आई, इट बिकेम पॉसिबल बिकॉज ऑफ MOSFET. क्योंकि एक छोटी सी स्मॉल चिप के ऊपर लाखों करोड़ों आपने MOSFET को वहाँ पे प्लेस किए हुए होते थे. ठीक है जी. सो ये वो एडवांटेजेस हैं जिसकी वजह से MOSFET ज़्यादा कॉमन हो गया BJT के मुकाबले में. व्हेन यू टॉक अबाउट इंटीग्रेटेड सर्किट्स, ICs में अगर आप देखते हैं तो MOSFET टेक्नोलॉजी ज़्यादा एडवांस हुई. जो प्रोसेसर में आप देखते हैं वहाँ पे जितने ट्रांजिस्टर हैं बेसिकली वो MOSFET बेस्ड है. ठीक है जी. इसके अलावा और भी कुछ और डिस्कशन हैं जिसको हम कर सकते हैं, बट ड्यू टू लिमिटेड टाइम उसको हम अभी यहाँ नहीं कर रहे हैं. आगे इंशाल्लाह आप एक कोर्स पढ़ेंगे जो आप में से इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रीम में जाएंगे, दैट इज़ VLSI, जो इस वक्त भी ऑफर हो रहा है 8th सेमेस्टर में. तो वहाँ पे आप मजीद फैब्रिकेशन पैरामीटर्स और फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी को डिटेल में डिस्कस करेंगे. ओके स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर आई अंडरस्टैंड थोड़ा सा लेंदी हो गया, 5 मिनट, बट लेट मी अनाउंस अ गुड न्यूज दैट एट द एंड ऑफ आवर लेक्चर्स वी आर गोइंग टू हैव अ रिवीजन वीक. ठीक है, सो वीक नंबर 17 विल बी रिवीजन वीक. वी वॉन्ट हैव एनी रिकॉर्डेड सेशंस. हमारे पास 3 वीक्स और रहते हैं जिनमें से 2 वीक्स में हम अपना अगला टॉपिक डिस्कस करेंगे विच इज ऑपरेशनल एम्पलीफायर. ठीक है, उसका एक इंट्रोडक्शन डिस्कस करेंगे और आखिरी वीक में वी आर गोइंग टू रिवाइज वेरियस कॉन्सेप्ट्स बेस्ड ऑन योर रिक्वेस्ट. ठीक है जी. सो आई होप ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा. प्लीज गो थ्रू द लेक्चर, एक दफा में नहीं आया तो दूसरी दफा दोबारा देखिए. शुड यू हैव क्वेश्चंस फील फ्री टू ईमेल मी, और अदरवाइज यू कैन आस्क योर क्वेश्चन ड्यूरिंग आवर इंटरेक्टिव सेशन दिस वेंसडे. सो टिल देन इट्स मोहम्मद वेस साइनिंग ऑफ. सी यू इन आवर interactive session on Wednesday. Allah Hafiz.